स्काई रे सोलर वाटर हीटर, अब छोड़िए सर्दियों की फिक्र। सोलर वाटर हीटर की दुनिया में भरोसेमंद नाम यानी स्काई रे सोलर वाटर हीटर, an ISI and ISO 9001-2008 सर्टिफाइड कंपनी। स्काई रे सोलर वाटर हीटर इको फ्रेंडली है, जो आपकी बिजली बचाए, गैस बचाए और आपको दे आपके निवेश का 100% मूल्य। औसतन 1.5 साल के कम समय में ही बिजली और LPG के बिल की तुलना में हो जाए टोटल फ्री ऑफ कॉस्ट। स्काई रे सोलर वाटर हीटर 125 लीटर से लेकर 500 लीटर तक के 6 मॉडल्स में उपलब्ध, जिसे आप घर, हॉस्टल, हॉस्पिटल, होटल, स्विमिंग पूल, मंदिर जैसी किसी भी जगह पर आसानी से लगा सकते हैं। स्काई रे सोलर वाटर हीटर जो आपको देता है फ्री होम डिलीवरी, फ्री इंस्टॉलेशन सर्विस, 5 साल की गारंटी और इंस्टॉलेशन के बाद कभी भी कोई भी मुश्किल में बस एक फोन कॉल। हमारी कस्टमर सर्विस टीम जो आपको देती है फास्ट और एक्यूरेट आफ्टर सेल्स सर्विस की गारंटी। स्काई रे सोलर वाटर हीटर जो आपको दे सर्दियों में भी गर्मी का सुकून, 24 घंटे सुबह शाम गर्म पानी, तो बस नहाते जाइए जब जी चाहे। स्काई रे सोलर वाटर हीटर, अब छोड़िए ये सर्दियों की फिक्र। आज ही बुक कराएं अपना स्काई रे सोलर वाटर हीटर। कॉन्टैक्ट स्काई रे रिन्यूएबल प्राइवेट लिमिटेड।